तो ये जो आप देख पा रहे हैं बजाज सिटी शॉप बाइक की क्रैंक है। क्रैंक को हमें इंजन के चैम्बर के अंदर की साइड एडजस्ट करना होता है। देखिए क्रैंक शाफ्ट की रोड जब टन टन का साउंड करने लगती है, इस कंडीशन में इस रोड को हमें चेंज कराना होता है और इसके दोनों साइड के बैरिंगों को हमें चेंज कराना होगा। इसके बाद क्रैंक को चैम्बर में एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए क्रैंक को हमें चैम्बर के अंदर की साइड एडजस्ट करना होगा। ये देखिए दोस्तों, क्रैंक की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और क्रैंक इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद हल्का ऑयल इसके बैरिंगों में हमें डालना होगा। ये देखिए ऑयल काफ़ी अच्छी तरीके से डल चुका है और क्रैंक इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा। ये देखिए ये इसके ऊपर की साइड का चैम्बर दिया गया है। चैम्बर को हमें क्रैंक ऊपर की साइड एडजस्ट करना होता है। तो चलिए चैम्बर को एडजस्ट करने का तरीका हम आपको बताते हैं। चैम्बर को एडजस्ट करने के लिए हल्का एनबोर्ड इसके चैम्बर पर हमें लगाना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। इसके बाद चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए हल्का एनबॉन्ड चैम्बर के ऊपर की साइड हमें लगाना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। इसके बाद चैम्बर को एडजस्ट करने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए दोस्तों, एनबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुकी है। इसके बाद चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए चैम्बर को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा और इसके बाद आगे की फिटिंग हम आपको बताते हैं। ये देखिए चैम्बर की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और क्रैंक इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद इसके बोल्टों को हमें लगाना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से एडजस्ट करना होता है। तो चलिए बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसके चैम्बर के बोल्ट दिए गए हैं। सभी बोल्टों को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से बोल्टों की हमें फिटिंग करनी होती है। तो चलिए बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, सभी बोल्टों की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और जो क्रैंक की फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। दोस्तों जो बजाज सिटी शॉप बाइक की क्रैंक शाफ्ट चैम्बर फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं जिससे आपको हमारे आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।